बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब अल्लाह के फजल से खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं हमेशा भूल जाता हूँ, चलो मुझे याद आ गया कि मेरा दूसरा चैनल है, बैकअप चैनल है परवेज़ अवान रिव्यूज़। तो प्लीज़ उसको भी साथ साथ सब्सक्राइब कर लिया करें। वो इसलिए रखा है कि कभी ये चैनल बंद हो जाए, क्योंकि 2 स्ट्राइक्स उसके ऊपर आई हुई हैं, तो कभी भी तीसरी स्ट्राइक पे ये बंद कर देंगे यूट्यूब वाले, तो फिर राब्ता ख़त्म हो जाएगा। तो इसलिए अच्छा दोस्तों, आज मैं आपके लिए 223 बोर राइफ़ल लेके हाज़िर हो रहा हूँ जी। ये रशिया की है, बिल्कुल प्लेन डब्बा है, सिर्फ इसके ऊपर एक स्टिकर इन्होंने चिपकाया हुआ है रशिया की ज़ुबान में, और वो अपनी समझ में नहीं आ रहा। तो लिहाजा इसको अंदर से राइफ़ल खोल के देखते हैं जी। तो इस पे इन्होंने सर्टिफिकेट, ये शुक्र है इन्होंने इंग्लिश का लफ्ज़ लिखा है, तो मे भी इसके अंदर भी इंग्लिश के कुछ ना कुछ पेज होने चाहिए। ये कभी भी टाइम मिले दोस्तों तो ये ज़रूर पढ़ना चाहिए, जो भी कैटलॉग होता है। अच्छा, इसके साथ इन्होंने ये एक टेप लगा के एक स्प्रिंग इसमें डाला हुआ है। अब ये नहीं पता कि ये स्प्रिंग इसके किस जगह पे लगता है। कभी ज़िंदगी रही राइफ़ल को, कभी अगर इसके ऊपर कोई क्लिनिक की वीडियो बनानी पड़ी या वैसे, तो फिर देखेंगे कि ये कहाँ पे इस्तेमाल होता है। अब आ जाते हैं एक ये भी, हाँ ये है जी, ये है दोस्तों। इसके साथ 2 मैगज़ीन इन्होंने डाली हुई हैं इसके अंदर प्लास्टिक के लिफाफे में, और एक खाली बॉटल है प्लास्टिक की। ये गालिबन ये अपने हर वेपन के साथ बेचते हैं रशिया वाले, के ऑयल के लिए। इसमें ऑयल, अगर आपके पास बॉटल ये इसके साथ होगी तो आपको भी याद रहेगा कि इसकी क्लीनिंग करनी है। और इसके साथ एक इन्होंने ये इसके कुछ साथ कोई पिन्ने वगैरह और ये चीज़ें इन्होंने डाली होती हैं इसमें। ये अक्सर जो है शॉट गन के साथ भी बेच देते हैं, तो ये इसलिए इसको भी इधर वापस रख देता हूँ। बात हमने राइफ़ल पे करनी है कि ये रशिया की जो राइफ़ल है दोस्तों, इसको निकालते हैं और मेरे ख़्याल में इस लिफाफे को भी ज़रा थोड़ा साइड पे कर देते हैं। ये है जी राइफ़ल 223 बोर रिम, और इसका है ये तो रशिया का कोई लफ्ज़ लिखा हुआ है, AMK लिखा हुआ है, और दूसरी तरफ अगर हम देखें सेगा MK। अच्छा दोस्तों, इसमें इन्होंने M मॉडल भी बनाया है, M2 बनाया है, M3 बनाया है, और ये MK है। ये ऊपर क्लैशनकोव भी लिखा हुआ है, मेड इन रशिया भी लिखा हुआ है जी। ये असल में ये राइफ़ल जो है, ये क्लैशनकोव लिखने का मकसद मेरी समझ में तो जो आया है वो ये है, इन्होंने 1970 के अंदर एक राइफ़ल बनाई थी, और उसका बोर था 220 बोर, पॉइंट 220 बोर, जिस तरीके से ये 223 है। और उन्होंने कुछ 300 राइफ़ल्स बनाई थी और वो मार्केट की थी, तो वो आप समझ लें कि वो फेल हो गई या मार्केट में चली नहीं, फिर इनको बंद करनी पड़ी। तो 1992 के अंदर 1992 में उन्होंने फिर ये डिज़ाइन की। और ये इसलिए कि इसकी जब 1970 में जो राइफ़ल डिज़ाइन हुई थी, तो उसके अंदर भी मिखाइल क्लैशनकोव साहब जो मौजूद थे। तो इस राइफ़ल में भी डिज़ाइनर में उनका नाम भी इसलिए लिया जाता है। अब ये इसका जो बट स्टॉक है ये फोल्डिंग है, और इसका जो हैंड गार्ड वगैरह ये फाइबर के हैं, और बाकी इसका हैंड ग्रिप जो है वो भी फाइबर की है। और ये इन्होंने साथ लगाया है जी एक, ये देखिए ये एक इन्होंने चीज़ लगाई है, कोई पार्ट लगाया है। ये असल में दोस्तों इसलिए होता है इसके ऊपर, क्योंकि आप एज इट इज़ नहीं लगा सकते, टेलीस्कोप नहीं लगा सकते, कोई रेड डॉट वगैरह नहीं लगा सकते। तो ये इसलिए इसकी ये जो एक रेल आती है जो इस पे लगती है, और इसको L टाइप की रेल होती है, वो मार्केट में मिल जाती है। वो इसको इस तरह करेंगे इधर आ जाएगी, तो इसके ऊपर जो है वो रेड डॉट लगाएं या टेलीस्कोप लगाएं, जो भी लगाएं वो इजी लग जाता है, क्योंकि वो इतनी ऊंची होती है, और इसमें कवर भी आराम से आप खोल सकते हैं। और ये इसलिए है, ये ज़रा आसानी पैदा करने के लिए। वैसे तो इन्होंने साइड्स दी हुई हैं, ये देखिए साइड भी ज़रा अच्छी साइड है, ये अप डाउन है, और ये लेफ़्ट राइट के लिए है। और ये
اس کی فرنٹ جو ہے وہ بھی سیم ایز کلیشنکوف، اور کیونکہ یہ اسی AK-47 والے پلانٹ پہ ہی بناتے ہیں، آپ تو آزمائش والے بنا رہے ہیں، اور اس کے اندر یہ فلیشر بھی انہوں نے لگایا ہوا ہے۔ اور اگر میں دیکھوں جی اس کی، ہاں یہ جو ہے یہ دیکھیں یہ بٹن ہے، یہ بٹن کو پریس کریں گے تو آپ اس کو یہ بند کر لیں گے، اور پھر اس کو اگر یہ اس کو کھولنا ہے تو اس کے ساتھ انہوں نے یہ بٹن دیا، اس کو کریں گے تو یہ آپ کا بٹ کھل جائے گا۔ دوستو رائفل یہ انہوں نے بنائی ہے جی شکاریوں کے لیے، اور خاص طور پہ جو سپورٹس کے شوقین ہیں نشانہ بازی کے، ان کے لیے بھی 500 میٹر اس کی رینج ہے دوستو، اور یہ رائفل اچھی ہلکی آپ کہہ سکتے ہو اس طریقے سے، اتنا زیادہ وزن نہیں ہے کہ آپ سپورٹس میں استعمال کرتے ہیں تو 3.6 اس کا وزن ہے کے جی، اور ٹوٹل اس کی لمبائی دوستو 35 انچ بنتی ہے، اور بیرل اس کی 16.3 انچ اس کی بیرل ہے، اور چوڑائی اس کی اگر یہاں سے میں دیکھوں تو 2.8 انچ ہے، اور اونچائی اس کی 8.7 انچ اس کی اونچائی بنتی ہے، اور یہ گیس آپریٹڈ ہے، اور اچھی رائفل ہے، سمارٹ قسم کی رائفل ہے جی، آپ کو کیری کرنے میں، آنے جانے میں، اور کیونکہ اس کا فولڈ ہو جاتا ہے، بند کر لیتے ہیں تو آپ کی رائفل ہی ٹوٹل اتنی رائفل بچتی ہے۔ اور ساتھ ساتھ قیمت بتاتا چلوں جی کہ تقریباً آج کل یہ مارکیٹ میں 3,40,000 3,42,000 45 اسی رینج کے اندر یہ سیل ہو رہی ہے، اور ایک اچھی رائفل آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک آپ نورینکو کی جو 223 ہے، اور اس کے بعد یہ پھر باقی جتنی بھی رائفلز آتی ہیں دوستوں وہ پھر بہت زیادہ ایکسپینسو ہو جاتی ہیں، تو میرے خیال میں یہ سپورٹس کے لیے اور شکاریوں کے لیے ایک بہترین چوائس ہے۔ دوستو یہ ایک مختصر سی ویڈیو تھی تو میں نے کہا آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں، اور ابھی یہ بالکل برینڈ نیو رائفل ہے جی، اس کو ابھی میں ذرا اس کا ٹوٹل کھول نہیں رہا، تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم اس کے اوپر جیسے ہی کہیں موقع بنتا ہے، ٹائم ملتا ہے، تو اس کی پوری طریقے سے اس کو ڈس اسمبل کر کے پھر اسمبل کریں گے تو وہ آپ کے سامنے انشاءاللہ وہ ویڈیو بھی آ جائے گی، تو امید ہے آپ کو یہ تو انشاءاللہ جی، اور اگر یہ آج کی ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے گا، جو نئے دوست آ رہے ہیں ان سے درخواست ہے وہ سبسکرائب کر لیں، اور مجھے ہمیشہ کی طرح اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور میں اس کو واپس اسی میں ڈال دیتا ہوں۔ اللہ حافظ۔